सो आज ए ब्लॉगर जब भी मैं राइड करता हूँ ब्लॉग्स बनाने के लिए या फिर वीडियोस बनाने के लिए, तो ड्यूरिंग दिस राइड मैं बहुत सारा चीज़ मिस करता हूँ। और ये मेरे को तब रियलाइज़ होता है जब मैं एक वीडियोस एडिट करने बैठता हूँ या फिर वीडियोस को देखता हूँ मैंने क्या शूट किया क्या नहीं किया। तब मेरे को रियलाइज़ होता है कि यार मैंने बहुत सारा चीज़ मिस कर दिया मैं, क्योंकि मेरा जो टोटल फोकस रहता है वो रहता है वीडियोज कैसे अच्छे बने और कैमरा का एंगल सही है कि नहीं है। प्रॉपर राइड को एंजॉय करने वाला चीज़ होता है वो नहीं कर पाता। आई थिंक ये हर ब्लॉगर्स के साथ होता है, नॉर्मल जो ट्रैवल करते हैं उनके साथ तो नहीं होता है। उनका फोकस तो एंजॉय करना होता है, बट अपना क्या होता है, अपना एंजॉय करने के साथ साथ ये सब चीज़ को मैनेज करना होता है। तो ये किस किस के साथ होता है, या फिर आप एंजॉय करने के साथ साथ वीडियोस भी अच्छे से बना लेते हो और इस चीज़ को अच्छे से मैनेज करते हो, लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं राइड करने वाला हूँ एक वाटरफॉल है जिसका नाम है रत्नागंड वाटरफॉल, जो कि है दसपला में। कम से कम 100 किलोमीटर से। ये वाटरफॉल का एक्चुअली मैं 2018 में गया था, जब उस वाटरफॉल का एक भी वीडियो यूट्यूब में अवेलेबल नहीं था। मेरा फर्स्ट था। बाद कम से कम 4 या 5 ब्लॉगर वहाँ पे गए थे और वीडियोस बनाए थे, बट अब कम से कम 10-12 वीडियो उसके ऊपर है। एंड वो जब मैं चैनल स्टार्ट किया था तब गया था, उसके बाद नहीं गया। मतलब ट्राई किया जाने के लिए बट नहीं हो पाया। तो आज फाइनली जाऊंगा वहाँ पे। आज मैं ब्लॉग्स नहीं बनाऊंगा, ब्लॉग्स इन द सेंस प्रॉपर ब्लॉग्स तो नहीं होगा, बट अगर मेरे को लगा कि नहीं यहाँ पे कुछ बोलना चाहिए तो मैं बोल दूंगा, नहीं तो नॉर्मल। क्योंकि होता ये है कि जब मैं राइड करता हूँ, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, जब मैं राइड करता हूँ तो मेरा जो फोकस रहता है ना, मेरा फोकस जो रहता है वो वीडियोस के ऊपर भी होना होता है। आपको अच्छे अच्छे कंटेंट जो है डिलीवर करने को होता है। तो मैं प्रॉपर जो राइड को है ना वो एंजॉय नहीं कर पाता। और बाद में जब मैं वीडियोस देखता हूँ या फिर एडिट करने बैठता हूँ, तब मेरे को पता चलता है यार अच्छे अच्छे सीन मेरे से मिस हो करेंगे। आज कैमरा माउंट होगा, ठीक है। उसके बाद जो भी आएगा ऑनबोर्ड फुटेज, कैमरा ऑन करके भूल जाऊँगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। जो भी शूट होगा आपके मतलब सामने होगा। एंड मैं पूरा फुल ऑन राइड को एंजॉय करने वाला हूँ आज। मैं आपके साथ साथ अपने लिए भी वहाँ पे टाइम निकालूंगा एंड वहाँ पे पूरा अच्छे से बैठेंगे, चिल करेंगे। और मेरे साथ एक मेरे दोस्त हैं विष्णु भाई, वो भी जा रहे हैं एंड उनके एडवेंचर लेके जा रहा हूँ क्योंकि मेरे हाथ में थोड़ा पेन है। सो लेट्स एंजॉय द राइड। We got stick for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like 1,000 tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race. All I do is ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your legs. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young vet. Where's you was a part of the gang? No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right, I push the. I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas. Okay, my timing is critical. Then my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been stuck in my zone. I bet I blast them all. Sliding on faith. I've been out finding my ways. Grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise. Stuck in a phase. Light it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't want no race. Nah, better to stick to your place. Yeah, want it all, I gotta taste. You push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you own. Push it and I zoom. Sonic booms fill the room. Run it till the tomb with my goons. Smell the fumes. Y'all know what it do with the crew when we coming through. Y'all better move, make it fast. Ain't no second chance coming for your ass. Turn to ash, burning rubber. Now I'm better push the gas like.
I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas. The secret waterfall এটা तो गाइज ये है रत्नागंड वाटरफॉल का सेकंड टाइम है। बहुत पहले से मैं ट्राई कर रहा था यहाँ पे दोबारा जाऊँ और एक प्रॉपर वीडियो बनाऊँ। एक्चुअली मेरा वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं था। मेरा पूरा आज टोटल मन था इस वाला रोड को एंजॉय करूँ। पूरा एकदम एक क्लास रोड, मतलब आपको हाईवे जैसा फील होगा और गाड़ी चलाने में मज़ा आएगा। ग्रीन टनल वहाँ पे तो मतलब मज़ा ही आ जाएगा। नयागढ़ तक हल्का फुल्का ख़राब मिलेगा, उसके बाद नयागढ़ से दसपल्ला मतलब एक नंबर रोड। ये वाला वीडियो जब मैं स्टार्टिंग किया था यूट्यूब चैनल तब था, तो उतना अच्छा वीडियो नहीं बनाया था उस टाइम, बट जैसे तैसे करके बना दिया। अगर ये वाला ठीक ठाक नहीं गया तो नेक्स्ट टाइम आऊँगा मैं और यहाँ पे एक प्रॉपर ब्लॉग बनेगा यहाँ पे। और हम लोग सोच रहे हैं कि पूरा एकदम ग्रुप आए। अभी फ़िलहाल यहाँ पे कुछ लोग आए, जैसे मेरे पीछे कुछ लोग यहाँ पे घूमने के लिए आए हुए हैं। मेन रोड से रत्नागंड तक जो मतलब 2 या 4 किलोमीटर का जो पैच है वो पूरा एकदम ख़राब पैच है। तो आप 2 व्हीलर अगर लेके आते हो तो ठीक है, 4 व्हीलर यहाँ पे फंस जाओगे आप। Okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital. Gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been stuck in my zone. I'm gonna blast them all. Sliding on fate. I've been in front of my ways. Grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise. Stuck in a phase. Let it turn it a blaze. Yeah. Homie, you don't wanna race. Nah, better to stick to your place. Yeah. Want it all, I gotta taste. You push on the pedal, now I gotta skate. Yeah. All I ever know. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know. What you own. Push it and I zone. Sonic booms full of room. Running till the tomb with my goons. Smell the fumes. Y'all know what it do with the crew when we coming through. Y'all better move, make it fast. Ain't no second chance coming for your ass. Turn to ash, burning rubber now. Better push the gas like. I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the